हैव फाइनली रियलाइज दैट आई एम अनलकी इन लव। मेरी जिंदगी में ना मोहब्बत की जगह ही नहीं। हाँ, कोशिश की थी एक बार, पर कुछ इस तरीके से टूटी थी मैं कि दोबारा कभी जुड़ ही नहीं पाई। क्योंकि आज की दुनिया में प्यार तो बस कुछ वक्त का वहम ही बन गया है। लोग अपनी जरूरतें पूरा करने को मोहब्बत और रिलेशनशिप जैसा नाम दे देते हैं, पर असल में कोई इंसान जिंदगी भर किसी एक का होके रह ही नहीं पाता है। आज की दुनिया की सच्चाई तो यही है ना। औरों का तो नहीं पता, पर मैंने जब भी किसी पर थोड़ा भी भरोसा किया है, मेरा भरोसा टूट के तार तार हुआ है। मेरे हिस्से में हमेशा से बेवफाई ही आई है।